अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं सब लोग। आज हम ट्रैवल कर रहे हैं 2300 माइल्स टुगेदर फ्रॉम टेक्सास टू सेटल वाशिंगटन। टेक्सास से न्यू मैक्सिको में हम एंटर हो चुके हैं। सेकंड स्टॉप जगह है गैस स्टेशन, लव हाईवे, few trucks. This is the entrance. This is the love. And here I am. वायोमिंग में ये देखिए, ज़्यादातर जो है एरिया वो है ड्राई है और पहाड़ है, माउंटेन्स एंड नथिंग। Going into the clouds, beautiful. यूटा में हम एंटर हो चुके हैं। देखिए ब्यूटी बहुत खूबसूरत लग रहा है। हम यूटा में एक रेस्ट एरिया पे पहुंच चुके हैं और मैं अभी आपको रेस्ट एरिया दिखाता हूँ। बेसिकली रेस्ट एरिया रोड के साथ एक जगह बनी होती है जहाँ आप अपनी गाड़ी वगैरह पार्क कर सकते हैं, रेस्ट रूम यूज़ करें, खाना खाएं और दोबारा अपनी जर्नी जो है स्टार्ट करें। सामने बने हुए बेंचेस बैठने के लिए। लोकेशन चेक करेंगे। वायोमिंग, यूटा, आइडाहो ये ऐसी स्टेट्स हैं जिनमें स्पीड लिमिट जो है 80 माइल्स एन आवर है। ये देख लें 80 पे मैं जा रहा हूँ और इस पे आप 90 इवन लोग 100 पे भी ड्राइव कर रहे होते हैं। सो ये कि एक फ़न है यहाँ पे। ये 84 देखने वाली जगह है। I-84 वेस्ट पे जब आपको मौका मिले, कभी जो यूएस में रहते हैं वो तो डेफिनेटली कभी भी आ सकते हैं, मगर जो आउटसाइडर हैं वो भी कभी आपको यूएस में आए तो I-84 को ज़रूर ट्रैवल करें, क्योंकि ये डिफरेंट स्टेट्स को आपस में मिलाती है और बहुत ही खूबसूरत इसके ऊपर जो है वो व्यूज़ नज़ारे मिलते हैं देखने वाले।
बहुत तेज़ हवा चल रही है, इट्स वेरी विंडी। Yeah, man, it's very cold. It's so cold in Wyoming. And the time is now 11:19. Very cold, very windy, but it's fun. My car in the back. कोलोराडो में बहुत ट्रैफिक लगी है पिछले 1 घंटे से, ऐसे ही हम बम्पर टू बम्पर जा रहे हैं। अभी कुछ बेहतर हो गई है मगर थोड़ी रेन भी हो रही है। डेनवर कोलोराडो, ट्रैफिक ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। इट्स बीन 2 आवर्स। कोलोराडो से गैस ली है, ये देखें, 11 गैलन फॉर $50 and the super price is, let me see, $4.39. Damn, Colorado is very expensive. So ये पीछे मेरे एंट्रेंस है यहाँ के लिए, रेस्ट एरिया के लिए, और सिटिंग अरेंजमेंट्स भी हैं यहाँ पे, और ये भी है यहाँ पे। Guys, this is the welcome center in Oregon. It's not very fancy or beautiful, but it is what it is. बस चल रहा है, जो है बस वही शो करूँगा। ये एंट्रेंस है और रेस्टोरेंट वगैरह बने हुए हैं साइड पे। कोशिश करूँगा जो डिफरेंट थोड़ा व्यू आए वो आपको शो किया जाए। सो इट लुक्स लिटिल डिफरेंट। ये ओरेगन है, वेरी ग्रीन, जस्ट लाइक वर्मोंट, सो ब्यूटीफुल। अस्सलाम वालेकुम। हवा बहुत तेज़ चल रही है, बहुत ठंड है ओरेगन में। तो ये एक व्यू पॉइंट है, मैंने कहा आपको मैं शो करता हूँ। एक हाउस बना हुआ है ऊपर, तो गाइस ये व्यू पॉइंट है यार। आप माइल्स एंड माइल्स एंड माइल्स इसमें देख सकते हैं। ये देखिए, ऐसे लगता है जैसे आप टॉप ऑफ द रॉक हैं। आज मैं ऊपर, आसमान नीचे, यहाँ आप फ्लाई कर रहे हैं और दूर तक आपको सारी ज़मीन नज़र आ रही है। बहुत बड़ी। मैं जब भी वाशिंगटन जाता हूँ तो यहाँ ज़रूर रुकता हूँ। एक अच्छी जगह है। सूर्य साहब भी सामने हैं, ढल रहे हैं। जी फ्रेंड, ये थी हमारी आज की वीडियो, और
जर्नी थी मेरी मोर देन 2300 माइल्स की एंड इट टुक मी 2 days टू गेट हियर इन सेटल वाशिंगटन। और काफ़ी बैड वेदर भी रहा है वायोमिंग में, यूटा में एक्सट्रीम हाई विंड और थोड़ा रेन भी काफ़ी ज़्यादा थी। और इस जर्नी में काफ़ी थकाने वाला भी सफ़र गुजरा है मेरा। और ओवरऑल माशाल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि पहुंच गया हूँ मैं यहाँ। और मेरे क्योंकि GL है बेंज की बड़ी SUV यूज़ कर रहा हूँ, सो आपको जहन में आ रहा होगा कि मेरे माइलेज के लिहाज से गैस चार्जेस कितने होंगे। सो रफली 400 की गैस डॉलर्स की इसने ले लिए SUV ने। सो ये था आज का। इंशाल्लाह फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट एपिसोड में मिलते हैं। सो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल एंड कीप वॉचिंग। सी यू लेटर।